वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे और ठीक ठाक होंगे। खैर दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा सैड वीडियो है यार। पता नहीं क्या होता जा रहा है यार, हमारे परिंदे मरते ही जा रहे हैं यार। कमेंट बॉक्स में आप लोग ने लाजमी बताना है कि इनका क्या मसला है यार। दोस्तों, हमारा ये परिंदा भी सेटअप का बहुत अच्छा परिंदा था, तो आज ये हमें छोड़कर चला गया। तो खैर दोस्तों, मैं इसे दफना के आता हूँ, फिर आपसे मिलता हूँ। तो खैर दोस्तों, मैं आ गया अपने सेटअप पर, और दोस्तों बस हमारा चिक हमें एक और चिक हमें छोड़कर चला गया। तो खैर दोस्तों, बस दुआ करते हैं कि हमारे ये बाकी चिक्स अब ठीक रह जाएं और बात जाएं। तो दोस्तों, आपने कमेंट बॉक्स में लाजमी बताना है कि कोई अगर इनकी वैक्सीन वगैरह या कोई और मेडिसन वगैरह है तो आपने यार कमेंट बॉक्स में लाजमी मुझे बताना है और मुझसे शेयर लाजमी करना है, ताकि हमारा कोई और चीक अब बीमार ना हो। तो खैर दोस्तों, चलें शुरू करते हैं हम अपनी आज की वीडियो। तो दोस्तों, आज हमारा इलाके का कुछ मौसम बेहतर हो गया, अभी कुछ ठंडी हवाएं वगैरह चल रही हैं, तो लगता तो ऐसे है कि बारिश आने वाली है। तो खैर दोस्तों, दुआ करें कि जल्द बारिश आ जाए। बाकी दोस्तों, आज की वीडियो बस कोई ख़ास तो नहीं है। तो दोस्तों, बस दुआ करें कि हमारे जो बाकी उधर चिक्स वगैरह नीचे ठहरे हैं, तो तकरीबन अब 3 चिक्स और ठहरे हैं, तो दुआ करें यार वो पाल जाएं और ठीक रह जाएं। बाकी दोस्तों, मुझे लग रहा है कि हमारा ये एक और चिक, ये सील चिक थोड़ा सा सुस्त वगैरह है। तो खैर यार दुआ करें, अल्लाह खैर करे, इससे अब कुछ ना हो। बाकी दोस्तों, थोड़ी सी गर्मियाँ भी हैं और मौसम भी अब चेंज हो रहा है ना, कभी ठंड होती है, कभी सर्द होता है, तो मौसम तो इसी तरह चल रहा है। तो खैर दोस्तों, दुआ करें कि ये अब ठीक रहें। बाकी दोस्तों, आप ये अगर परिंदे आपने रखे हुए हैं तो यार ख़ास ख्याल रखा करें इस मौसम में, क्योंकि इस मौसम में शदीद बर्ड्स को बीमारी वगैरह और बहुत चीज़ें से बीमार भी होते हैं और चीज़ें भी होती हैं। तो दोस्तों, दुआ करते हैं कि किसी का कोई नुकसान ना हो, सब भाइयों के शौक़ इसी तरह चलते रहें। तो खैर दोस्तों, अब अभी इनका खाने का टाइम तो नहीं हुआ, फीड का दाने का, तो जब इंशाल्लाह हो जाएगा तो आपसे शेयर करेंगे वीडियो। तो खैर दोस्तों, ये थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलेंगे इंशाल्लाह कल एक नए टॉपिक के साथ, कल एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। अच्छा दोस्तों, मैं आपके साथ एक और बात शेयर करता चलूँ वीडियो बंद करने से पहले। दोस्तों, मैंने अपना फेसबुक पेज बनाया है PK ज़ू लवर के नाम से। तो दोस्तों, वो भी मैं इंशाल्लाह आपके साथ उसका मैं लिंक शेयर कर दूंगा। तो दोस्तों, मेरे फेसबुक पेज को भी लाइक करें और वीडियोस को वहाँ भी लाइक करें और वीडियोस को शेयर करें, ताकि हमारा वो चैनल भी इंशाल्लाह जल्द से जल्द ग्रो करे। तो खैर दोस्तों, मिलेंगे इंशाल्लाह कल एक नए टॉपिक के साथ, कल एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए इजाज़त दीजिए मुझे, अल्लाह हाफिज़।